लो जी मेरे भाई, कबूतर का शौक़ करें आप, बिल्कुल एंटिक रिंगदार आँख के अंदर कबूतर भाई। कबूतर देख लीजिए, और ये कबूतर की पर्सनैलिटी देख लीजिए भाई। भूरा कबूतर है, हरा भूरा कबूतर है। ये देखिए भाई, वहीं पर ला रहा है कबूतर। अभी दिखाता हूँ इसकी बैठक। ये रहा कबूतर भाई, देख लीजिए। ये आ गया भाई, उड़ के भाग नहीं कर रहा है कबूतर। कबूतर बहुत अच्छा है। कबूतर देख लो भाई, एंटिक आँख होगा, प्रॉपर रिंगदार आँख के अंदर, हरा कबूतर भूरा।